नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अर्थ। आज हम बात करेंगे टीथ ग्राइंडिंग के बारे में, जिसे ब्रक्सिज्म कहा जाता है। ये कंडीशन में दांत एक दूसरे के साथ घिसते रहे, जिससे दांतों को ज्यादा डैमेज हो सकता है। ये कोई एक पर्टिकुलर कॉज फैक्टर के कारण नहीं होता। इसके कई सारे कॉज फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है, जैसे कि एंजाइटी, स्ट्रेस, फ्रस्ट्रेशन, एंगर, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स और माल अलाइंड टीथ। ये टीथ ग्राइंडिंग जनरली नींद में सबकॉन्शियसली होता है, जिसको प्रिवेंट करने के लिए कस्टमाइज्ड नाइट गार्ड बनाया जा सकता है, जो एक प्रोटेक्टिव लेयर के तौर पे काम करता है, जिससे दांतों पे ज्यादा डैमेज ना हो। क्या आपने ये पहली बार जाना? देन टाइप यस इन कमेंट्स और अपने नियर एंड डियर वंस को ये शेयर कीजिए। स्वस्थ रहे, मुस्कुराते रहे। धन्यवाद।